बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। भाई मैट्रिक क्लास है, फ़िज़िक्स की बुक है, हमारा चैप्टर नंबर 11 साउंड चैप्टर जो है उसकी एक्सरसाइज वर्क चल रहा है। तो आज जो है उसके मैंने न्यूमेरिकल्स किए हैं। और न्यूमेरिकल्स की तरफ जाने से पहले ये जो आपकी एग्जांपल है पेज नंबर 29 पर गिवन है, कैलकुलेट द स्पीड ऑफ अ साउंड इन एयर एट 30 सेंटीग्रेड गिवन दैट स्पीड ऑफ साउंड एट 0 सेंटीग्रेड इज़ 331 मीटर सेकेंड। देखें, अगर कोई भी टेम्परेचर ना रखा जाए तो जो स्पीड ऑफ साउंड है वो 331 मीटर पर सेकंड जो है ये तो होती ही है। अगर टेम्परेचर कम ज़्यादा होता है तो मतलब ज़्यादा जब होता है, क्योंकि इसमें ज़्यादा की बात की गई है, तो उसमें फिर स्पीड ऑफ साउंड जो है वो भी बढ़ जाता है। ये हमने बात की थी। तो यहाँ पर भी देखें कि वो कह रहा है अगर टेम्परेचर को हम 0 से 30 सेंटीग्रेड कर दें तो स्पीड क्या हो जाएगी साउंड की। टेम्परेचर असर करता है, मैंने आपको बताया था। तो हमने क्या किया, टेम्परेचर जो 30 सेंटीग्रेड है उसको, जो आपको पता है केल्विन, हमने पिछली क्लासेस में पढ़ा था, तो इस 273 केल्विन के अंदर हम इस 30 सेंटीग्रेड को प्लस कर लेंगे तो हमारा जो केल्विन पूरा हो जाएगा वो 303 केल्विन हो जाएगा। तो अब ये हमारा टेम्परेचर हो गया, ठीक है। चूँकि ये टेम्परेचर है, हमने स्पीड मालूम करनी है, वेलोसिटी, बात समझ रहे हैं। ये जो 273 केल्विन ये इसका टेम्परेचर है, तो इसमें 30 प्लस किया 303 हो गया। अब ये देखें कि इसका फार्मूला क्या है वेलोसिटी का, 331 मल्टीप्लाई बाय रूट टेम्परेचर डिवाइडेड बाय 273। जो एवरेज टेम्परेचर है 273 उसको हम नीचे रखेंगे और जो टेम्परेचर हमें मालूम करना है उसको हम ऊपर रखकर डिवाइड कर देंगे रूट के अंदर, ठीक है। तो इन्होंने भी ऐसे ही किया, 303 को डिवाइड कर दिया 273 से तो 1.1099 आ गया रूट के अंदर। जब रूट ख़त्म की तो 1.05352 आ गया। बाहर हमारे पास जो है जो स्पीड की रेंज, नॉर्मल रेंज 331 वो मौजूद थी। उसके साथ जब हमने मल्टीप्लाई किया तो हमारी जो स्पीड है वो 348.7 मीटर पर सेकंड मालूम हो गई। किस सूरत में, जब टेम्परेचर 30 सेंटीग्रेड होगा। बात समझ रहे हैं। तो स्पीड बढ़ जाएगी 331 से 348 पॉइंट समथिंग हो गया। तो बिल्कुल इसी से मिलता जुलता जो है हमारा पहला न्यूमेरिकल है, कैलकुलेट द स्पीड ऑफ साउंड इन एयर एट 50 सेंटीग्रेड गिवन दैट स्पीड ऑफ साउंड एट 0 सेंटीग्रेड इज़ 331। जब 0 सेंटीग्रेड होता है तो कितना टेम्परेचर होता है, स्पीड कितनी होती है, 331। तो हमने क्या किया, 50 सेंटीग्रेड को प्लस कर दिया टेम्परेचर केल्विन 273 के अंदर, तो हमारा कितना हो गया 323, ठीक है। और बिल्कुल वही सेम फार्मूला है जो मैं आपको बता चुका हूँ। रूट के अंदर 331 बाहर है, रूट के अंदर टेम्परेचर डिवाइडेड बाय जो हमारे पास अभी आ रहा है टेम्परेचर उसको हम लिखेंगे। तो हमारे पास जो है टेम्परेचर जो आया है वो 323 और जो हमारे पास एवरेज टेम्परेचर है वो 273 है, डिवाइड कर दिया हमने। तो हमारे पास रूट में 1.18315 आ गया। फिर हमने जब रूट ख़त्म की तो 1.08772 आ गया, जिसको हमने मल्टीप्लाई कर दिया 331 से, तो हमारे पास वेलोसिटी आ गई 360 मीटर पर सेकंड। ये हमारी स्पीड होगी जबकि टेम्परेचर 50 सेंटीग्रेड होगा, ठीक है। तो आप ये समझ गए होंगे। उसके बाद सेकंड क्वेश्चन है, अच्छा ये पहले वाले न्यूमेरिकल का तो आंसर हमारा मैच हो गया बुक के साथ, ठीक है। सेकंड और जो थर्ड न्यूमेरिकल है इसमें थोड़ा सा इशू है, वो आप ज़रूर गौर से देखिएगा। सेकंड में पहले रीड कर देता हूँ। पर्सन हैज़ एन ऑडिबल रेंज फ्रॉम 20 हज़र्ट्ज़ टू 20 किलो हज़र्ट्ज़। What are the distinguishing wavelength of sound waves in air corresponding to these two frequencies? Take the speed of sound in air 340। अब इन्होंने जो स्पीड ऑफ एयर यहाँ पर दी है वो 340 दी है। ज़ाहिर टेम्परेचर कुछ ना कुछ बढ़ा होगा, ठीक है, 0 से ऊपर, तो इसलिए 340 स्पीड दी है इन्होंने। अब यहाँ ये बता रहे हैं कि जो एक फ्रीक्वेंसी है 20 हज़र्ट्ज़, जो इंसानी कम से कम सुनने की सलाहियत है, और ज़्यादा से ज़्यादा 20 हज़र्ट्ज़, दोनों इन्होंने फ्रीक्वेंसीज़ दे दी हैं। लेकिन कह रहे हैं दोनों फ्रीक्वेंसीज़ को इस जो आपको स्पीड दी हुई है इसके तहत आपने क्या मालूम करना है, उनकी वेवलेंथ मालूम करनी है। तो हमने चैप्टर नंबर 10 में, इससे पिछले चैप्टर में हम ये पढ़ चुके हैं और फार्मूला आपको अच्छी तरह से याद होगा। सबसे पहले हमने डेटा बना लिया। डेटा में हमने दो फ्रीक्वेंसीज़ दे दी F1 F2, ठीक है, क्योंकि दो गिवन हैं। और हमने जो है उसके अलावा स्पीड दे दी 340 और मालूम क्या करना है, वेवलेंथ, ठीक है। लैम्डा जो है मैंने आपको पहले भी बताया था कि वो मेरे पास उसका जो है साइन नहीं है, तो मैं उसको वेवलेंथ ही लिखता हूँ, ठीक है। तो अब यहाँ पे मैंने क्या किया, पहले हमने F1 किया। तो F1 जो फार्मूला है इसका आपको पता है,
वेलोसिटी इज इक्वल टू फ्रीक्वेंसी मल्टीप्लाई बाय वेवलेंथ। तो हमें मालूम ही वेवलेंथ करना है, तो हमने क्या किया, फ्रीक्वेंसी वेलोसिटी के नीचे डिवाइड की पोजीशन में आ गई। अब हमारे पास वेलोसिटी कितनी है, 340 है, और जो फ्रीक्वेंसी है वो 20 हर्ट्ज़ है। तो हमने इसको जो है इससे डिवाइड कर दिया, तो हमारे पास जो आंसर आया वेवलेंथ वो 17 मीटर आया। लेकिन अब चूंकि बुक में आंसर चेंज है, तो मैंने आपको एक चीज़ समझाने के लिए इसके सामने ही जो आंसर किया है उसमें देखें बुक के हिसाब से क्या किया उन्होंने। हालांकि जो फार्मूला है वेवलेंथ का बहुत अच्छी तरह आप पढ़ चुके हैं, वो वेलोसिटी इज इक्वल टू फ्रीक्वेंसी मल्टीप्लाई बाय वेवलेंथ होता है। और अगर हमें वेवलेंथ मालूम करनी हो तो वेलोसिटी डिवाइड हो जाती है फ्रीक्वेंसी से। तो इन्होंने जो फार्मूला पुट किया मैं वो बता रहा हूँ, इन्होंने फ्रीक्वेंसी डिवाइडेड बाय वेलोसिटी किया, यानी 20 डिवाइडेड बाय 340 किया, तो वो हमारे पास आ गया 0.05882 मीटर। ये मीटर में आया, ठीक है। अब उन्होंने आंसर चूँकि मिलीमीटर में दिया, तो 1 मीटर में 1000 मिलीमीटर होते हैं। तो मैंने जब इसको मल्टीप्लाई किया 1000 से, तो 58.82 मिलीमीटर आ गया बुक के हिसाब से। अच्छा, सेकंड में भी इसी तरह देखें, F2 में मैंने वेलोसिटी वही सेम फार्मूला लगना था, 120 हर्ट्ज़ था, और ये जो 20 के हर्ट्ज़ है ये मैंने डेटा में ही आपको चेंज करके बता दिया कि 20 को हमने मल्टीप्लाई कर दिया 1000 से, तो 20,000 हर्ट्ज़ आ गया, ठीक है। तो किलो को यानी के को हमें सिंपल हर्ट्ज़ में लाना था, तो हमने 340 को डिवाइड किया 20 हर्ट्ज़ से, तो हमारा आंसर आया 0.017 मीटर। आंसर मीटर में ही आता है वेवलेंथ का, लेकिन चूंकि बुक जिस तरह है, बुक के आंसर है तो मैंने वैसे कर दिए हैं, लेकिन ये आंसर सही नहीं है। F डिवाइडेड बाय जब V किया तो 20,000 डिवाइडेड बाय 340 हुआ, तो इसका आंसर ऑटोमेटिक 58.82 मीटर्स में आ गया, ठीक है। तो ये आंसर बुक के हैं, मैंने इसलिए सामने आपको समझाने के लिए कर दिए हैं। अच्छा, उसके बाद जो न्यूमेरिकल हमारा 3 है उसको